तो नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम जो देखने वाले हैं वो मिक्सर ग्राइंडर की जो मोटर है, एक होती है 1.5 इंची, एक होता है 1 इंची, एक होता है 2 इंची। तो दोस्तों ये है मोटर 2 इंची का है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है हम देखेंगे वाले हैं। तो सबसे पहले हम सीरीज का जो वायर है वो लगाते हैं। पहले सीरीज टेस्टिंग हमको करना ज़रूरी है। तो यहाँ से तो मैंने सीरीज का वायर है वो लगा लिया है और अब देखते हैं कि ये बॉडी अर्थ तो नहीं है। तो अभी फ़िलहाल ये बॉडी अर्थ नहीं है। तो चलो इसे चला कर देखते हैं। तो हमको एक वायर यहाँ पे लगाना है, ये मेन वायर है, और दूसरा वायर किसी भी स्पीड के वायर पे हमको लगा लेना है। तो दोस्तों मैंने इसके जो कनेक्शन है वो जोड़ लिए हैं, वायर से कनेक्ट कर लिया है। अब चला कर देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या हो रही है मोटर में। तो मैं पावर में लगाने वाला हूँ, सीरीज में मैं नहीं लगाने वाला हूँ। तो इस तरह का ये आवाज़, इस तरह का आवाज़ ये मोटर है वो कर रहा है। और ये देखिए फील्ड भी इसकी हिल रही है। तो दोस्तों आपने सुना कि इसका जो आवाज़ है वो किस तरह का आवाज़ आ रहा है, ये क्यों आ रहा है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है फील्ड, ये फील्ड है वो जल चुकी है। मैं करीब से आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये दोनों तरफ की जो फील्ड है वो जल चुकी है। तो इस कारण इस जो मोटर का जो आवाज़ है वो अलग हो चुका है, और मोटर है मतलब इसके जो आरपीएम है बहुत कम हो चुके हैं। तो दोस्तों इसके जो एम्पियर है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये मोटर जो चलती है, जब चलती है तो कितने एम्पियर लेकर चल रही है। तो चलाता हूँ मैं और एम्पियर आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो 5 एम्पियर ये लेकर चल रही है मोटर, यानी कि ये बहुत काफ़ी ज़्यादा है। मोटर है वो 5 एम्पियर चल रही है, यानी कि इसका जो आर्मेचर है वो बिल्कुल सही है, बल्कि इसका जो फील्ड है वो ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों ये 2 इंच का पावरफुल मोटर है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।